दोस्तों ये IAB की 6 kg मशीन है जिसमें प्रॉब्लम साउंड की आ रही है। इसका मॉडल नंबर है, आप देख सकते हैं, एलिना एक्वा SX 6 kg 1000 RPM में ये मशीन है। जब इसके RPM जाते हैं हाई RPM स्पिन पर तो ये आवाज़ इसकी गूंजती है। ये देखिए, अभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा और शायद आपको आवाज़ आने की भी कोशिश करता हूँ, शायद आपको आ जाए। ये देखिए मशीन का आप ड्रम देख रहे होंगे। मशीन का ड्रम अभी RPM लो है, अभी RPM धीरे धीरे ऐसे ही बढ़ेंगे। जितना RPM बढ़ते जाएंगे उतनी आवाज़ इसके अंदर बढ़ती जाएगी। ये देखिए, आपने इसमें नोट किया होगा उसके RPM बढ़ गए हैं और आवाज़ भी आप देख सकते हैं इसमें कितनी आवाज़ आने लग गई है। मेरी आवाज़ भी आपको सुनाई नहीं दे रही होगी इतनी जितना कि मशीन आवाज़ कर रही है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें दिखाएंगे आपको हमने इसके अंदर क्या रिपेयरिंग किया। ये देखिए, हमने इसको ड्रम ओपन कर लिया है मशीन का पूरा, देख सकते हैं आप। ये प्रॉब्लम जब आती है, ये जो जमली है इसमें हार्डनेस, जब हम मशीन को डिस्केल नहीं करते हैं, इसकी सफाई नहीं करते हैं डिस्केल पाउडर से, तब ये प्रॉब्लम आती है। ड्रम इससे हैवी हो जाता है। अब हम इसका चेक करेंगे ड्रम डैमेज है या बैरिंग ख़राब है। देखिए दोस्तों, हमने इस टब में से ड्रम को निकाल लिया है। इसका बैरिंग दोनों कटे हुए हैं बिल्कुल और सील भी कटी हुई, इससे पानी गया है। देखिए मैं आपको, ये इसका टब है, ड्रम, ये ड्रम है इसका। हमने इसको बिल्कुल क्लीन कर लिया है। इसकी अभी बहुत गंदी थी, एलिमेंट भी बहुत गंदा हो रखा था, कैल्शियम बहुत जमा था। हमने दोनों चीज़ साफ़ कर ली हैं। अब ये जो इसका बैरिंग है ये हम निकाल लेंगे। एक टब में फंसा हुआ है, एक ये ड्रम में फंसा हुआ है, और एक ये सील इसकी, हम ये सील इसमें भी प्ले हैं। ये दोनों चीज़ हम, ये देखिए आप बैरिंग को चेक कर सकते हैं, इसमें काफ़ी प्ले हैं। ये बैरिंग हम इसमें चेंज करेंगे, 2 बैरिंग लगे होते हैं इसमें। इस मशीन को स्टार्ट करिए। और इसमें कोई आवाज़ नहीं है इस तरह की, बिल्कुल साइलेंट है। ये देखिए, आप फुल RPM दे सकते हैं मशीन के इस टाइम। ये मशीन के फुल RPM जा रहे हैं।